हेलो गाइस, स्वागत है आपका अमृता कुजीन में। सर्दियों के मौसम में सभी को बहुत सारे घुटनों का दर्द, खांसी, जुकाम का परेशानी रहता है। इस हलवे को रोज़ 1 चम्मच खाइए और अपने फैमिली को खिलाइए और इन सब बीमारियों से अपने परिवार को दूर रखिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं लिए देख सकते हैं आधा किलो छुहाड़ा ली हूँ और मैं इन सारे छुहाड़े से बीज को पहले ही निकाल ली थी। देख सकते हैं मैं एक कप साबुत छुहाड़ा ली हूँ। दिखा रही हूँ कि मैं कैसे इसका बीज निकाली हूँ। इसको मैं एक खल में डालूँगी और इसे कूटते हुए इसके बीज को निकाल लेना है छुहाड़े से। ये इजीली निकल जाता है, देख सकते हैं। इसी तरीके से मैं सारे छुहाड़े से बीज को निकाली थी। ये आधा किलो वज़न में छुहाड़ा है। अभी मैं एक गर्म दूध ली हूँ। इसमें छुहाड़े को डालना है। ठंडा दूध में नहीं डालिएगा, नहीं तो फूलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, अच्छे से फूलता नहीं है छुहाड़ा। और इसे ओवरनाइट के लिए या 5-6 घंटे के लिए रख देना है, जिससे छुहाड़ा अच्छे से फूल जाएगा। अभी मैं अजवाइन ली हूँ। ये 100 ग्राम अजवाइन है। इसे मैं 1.5 गिलास पानी में डाल दी हूँ भिगोने फूलने के लिए। इसे भी ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है, जिससे अजवाइन है अच्छे से फूल जाएगा। अभी देख सकते हैं छुहाड़े को फूल अच्छे से फूल चुका है और अजवाइन भी अच्छे से भीग चुका है। मैं अजवाइन को 2-3 पानी अच्छे से वॉश कर ली हूँ और इसे एक छन्नी में छान लूँगी। अगर कुछ भी धूल मिट्टी रहेगा तो धोने के बाद अजवाइन जो है एकदम साफ़ हो जाएगा, नहीं तो हलवा का टेस्ट ख़राब कर देगा। अभी मैं अजवाइन को एक जार में डाली हूँ। इसमें हल्का पानी डालकर एकदम बारीकी से पीस लेना है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। धीरे धीरे 1-2 चम्मच पानी में ही अजवाइन अच्छे से पीस गया है। इसे मैं एक बाउल में निकाल ली हूँ। अभी मैं उसी जार में छुहाड़े को डाल रही हूँ। इसी दूध में छुहाड़े को पीसना है, अलग से हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। और इसे देख सकते हैं, इसे दरदरा पीसना है, बहुत फाइन एकदम नहीं करना है। देख सकता है छुहाड़े को 1-2 बार ही घुमाइएगा, उतना ही में ये छुहाड़ा जो है ना, क्योंकि अच्छे से फूला हुआ है, बहुत ही आसानी से ये देख सकते हैं पीस चुका है। अजवाइन को पीसने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन छुहाड़े को पीसने में बहुत ही कम टाइम लगता है। देख सकते हैं मैं छुहाड़े को पीस ली हूँ। इसमें डालने के लिए मैं यहाँ काजू ली हूँ, बादाम, किशमिश और मैं नारियल गड़ी ली हूँ। मैं ये 100 ग्राम काजू, 50 ग्राम बादाम, 25 ग्राम किशमिश और 25 ग्राम ही गड़ी को ली हूँ। मैं चॉपिंग बोर्ड पे काजू को रख के एकदम बारीक बारीक काट लूँगी। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है इसमें डाल सकते हैं, और जो आपको नहीं अच्छा लगता है उसे इससे हटा सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। मैं गड़ी वगैरह सारे को इसमें बारीक बारीक काटूंगी। अभी मैं उसी तरीके से बादाम को भी काटूंगी। आप चाहे तो पिस्ते को भी इसमें डाल सकते हैं। सभी ड्राई फ्रूट को मैं बारीक चॉप कर लूँगी। देख सकते हैं सारे ड्राई फ्रूट को मैं बारीक एकदम चॉप कर ली हूँ। अभी मैं इसमें डालने के लिए 1 कटोरी घी ली हूँ, 1 कटोरी सरसों का तेल। ये 150 ग्राम घी है, 150 ग्राम सरसों का तेल मैं ली हूँ। आधा किलो गुड़ और 1 चम्मच जीरा और आधा किलो मैं ये खोया ली हूँ, घर का बनाया हुआ। अभी मैं चूल्हे पे कढ़ाई को चढ़ा दी हूँ। इसमें मैं डालूँगी सरसों का तेल। और तेल को अच्छे से गरम होने देना है, तभी इसमें जीरे को मैं डालूँगी। तेल देख सकते हैं गरम हो गया है। अभी मैं इसमें जीरे को डाल दूँगी और जीरे को हल्का ब्राउन होने देना है, चटकने देना है। तभी इसमें पीसी हुई अजवाइन को डालना है। देख सकते हैं जीरे का हल्का कलर चेंज हुआ है, थोड़ा और कलर चेंज करना है और थोड़ा देर जीरे को पकने देना है तेल में।
अभी मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा घी। सारा घी अभी नहीं डालूँगी, कुछ बाद में भी घी डालूँगी। मैं सारा तेल भी नहीं डाली थी, आधा डाली थी और थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ। और अभी अच्छे से घी और तेल को गरम होने देना है। अभी मैं देख सकते हैं जो कढ़ाई में तेल है वो अच्छे से गरम हो गया है। अभी मैं इसमें पीसी हुई अजवाइन को डाल दूंगी और इसे चलाते हुए अच्छे से भूनना है। इसीलिए मैं तेल और घी दोनों डाली हूँ, जिससे हलवा में टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप ये दोनों को डालिए, ये नहीं कि केवल घी में बनाइए, सरसों का भी तेल डालिए, बहुत ही टेस्टी लगता है ये हलवा खाने में भी और हेल्दी भी होता है। इसे एक बार आप बनाइएगा तो बार बार इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही यमी भी बनता है और बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत सारी बीमारियों से हमें बचाता है। और विंटर सीजन में इसे आप ज़रूर से ज़रूर बनाएं और पूरे फैमिली को खिलाएं। मैं इसे चलाते हुए देख सकते हैं भून रही हूँ। देख सकते हैं जो अजवाइन का कलर बहुत चेंज हो चुका है, ये अच्छे से भून चुका है। अभी मैं इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अजवाइन को भूनने में 15 मिनट का समय लगा है। इसे मीडियम हीट पे भूनने देना है। इसका कलर चेंज हुआ है, जला नहीं है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ पीसी हुई छुहाड़े को और इसे भी अच्छे से भूनना है। अच्छे से मिक्स करते हुए, क्योंकि छुहाड़े में जो है ना दूध है, तो अगर अच्छे से नहीं भूनिएगा तो हलवा बहुत दिनों तक आप स्टोर करके नहीं रख सकते हैं, हलवा बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसलिए इसे अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है और हाई फ्लेम नहीं रखना है, मीडियम हीट ही रखना है, क्योंकि धीरे धीरे पकेगा तो ही हलवा का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब मैं सारे छुहाड़े के पेस्ट को डाल दी हूँ और इसे लगातार चलाते हुए भूनना है। तो इस हलवे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये हलवा आपको कैसा लगा। देख सकते हैं अभी हलवा को भूनते हुए 10 मिनट का समय हो चुका है। अभी मैं इसमें बचे हुए सरसों का तेल को डाल दी हूँ। अभी मैं इसमें घी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से चलाऊंगी। क्योंकि अभी पकने में टाइम लगता है, इसलिए अभी घी और तेल दोनों मैं सारे डाल दी हूँ, जिससे हलवा का जो पेस्ट है वो बहुत ही अच्छे से पक जाएगा तेल में। और देख सकते हैं चूल्हे का हीट एकदम कम कर ली हूँ और इसे अच्छे से भूनते रहना है, कंटिन्यू चलाते हुए, छोड़ना नहीं है, नहीं तो तली से लग जाता है तो हलवा का टेस्ट ख़राब कर देगा। क्योंकि मैं चूल्हे पे बना रही हूँ तो इसका हीट बहुत ज़्यादा होता है। देख सकते हैं इसको लगातार चलाते हुए मैं भून रही हूँ। ये हलवा बहुत ही यमी भी बन लगता है खाने में। देख सकते हैं मैं इसे चलाते हुए लगातार भून रही हूँ। इसको भूनते हुए 12 मिनट का समय हो चुका है। देख सकते हैं अभी इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, ये अच्छे से भून चुका है। अभी मैं इसमें गुड़ को डालूंगी। गुड़ को मैं पहले ही हल्का क्रश करके डाल रही हूँ, तोड़ के डाल रही हूँ, जिससे ये जल्दी घुल जाएगा हलवे में। हलवा गुड़ में ही बना है, बहुत ही हेल्दी होगा। चाहे तो आप शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गुड़ में बनाइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि गुड़ हमारे हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा है और शुगर हमारे हेल्थ के लिए हार्मफुल है। इसलिए मैं देख सकते हैं सारे चीज़ एकदम अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और हलवा का कलर देखिए कितना बढ़िया एकदम चेंज हो चुका है और बहुत ही बढ़िया। देख सकते हैं तेल जो है ना हलवा हल्का हल्का छोड़ रहा है।
देख सकते हैं अच्छे से पक रहा है। अच्छे से मिक्स करते हुए इसे चलाते हुए भूनना है। अभी 20 मिनट और लग चुका है इसे भूनते हुए। इस हलवे को बनने में टोटल आपको 1 घंटे का समय लगेगा, तभी यह हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। अभी मैं इसमें खोए को डाल दूंगी। सारे खोए को मैं इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। देख सकते हैं बहुत ही यम्मी और टेस्टी हलवा तैयार हो रहा है, जो खाने में भी टेस्टी लगेगा। अभी मैं हलवे में जो बचे हुए घी है वो सारे डाल दी हूँ। मैं सरसों का तेल तो पहले डाल ही दी थी और घी भी सारे मैं इसमें अब डाल दी हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हलवे को पकाना है। देख सकते हैं कितना एकदम यम्मी हलवा तैयार हो रहा है और इसे खोए को अच्छे से मिक्स करते हुए हलवे में अच्छे से इसे भूनना है। एकदम अच्छे से घुलने देना है खोए को। और मैं अभी हीट जो है ना मीडियम ही रखी हूँ, हाई फ्लेम नहीं करना है। मीडियम हीट पे ही मैं इसे भून रही हूँ। देखिए हलवा कितना गाढ़ा और बढ़िया बना है। देखिए कितने अच्छे से ये पक रहा है। अभी मैं इसमें ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, कटे हुए ड्राई फ्रूट को। सारे ड्राई फ्रूट को हलवे में मैं डाल दूँगी। गरी, काजू, बादाम, किशमिश और इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए हलवे में थोड़ी देर के लिए और इसे पकाना है। अभी मैं जो हीट है ना एकदम लो कर ली हूँ, क्योंकि अब हलवा तैयार होने वाला है। अब अगर हीट ज़्यादा रखिएगा तो हलवा जल जाएगा और टेस्ट जो है ना ख़राब हो जाएगा। और इसे लगातार चलाते हुए देख सकते हैं, रुकना नहीं है, चलाते ही रहना है हलवे को। देख सकते हैं एकदम हलवा तैयार हो गया है। बहुत ही यम्मी, टेस्टी और हेल्दी हलवा एकदम बन चुका है। अब इसे उतारने की बारी है। देख सकते हैं थोड़ी देर और इसे पकाना है। देख सकते हैं मैं अभी इसे चूल्हे से उतार ली हूँ। देखिए कितना यम्मी टेस्टी एकदम बना है। मैं इसे एक बाउल में सर्व कर रही हूँ। देखिए इस हलवे को आप 15 दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं रख सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।